Hello friends, today we will learn about subject and predicate in English grammar. So let's start with subject and predicate part. First of all, there are always two parts of a sentence in English grammar. हमारे एक सेंटेंस के हमेशा दो पार्ट्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं फर्स्ट पार्ट इज आर सब्जेक्ट एंड द सेकेंड पार्ट इज प्रेडिकेट. इन दो पार्ट से मिलकर ही हमारा एक सेंटेंस बनता है, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट. So if we have only subject or only predicate part in any sentence, then it will not be a sentence. अगर हमारे सेंटेंस में सिर्फ सब्जेक्ट पार्ट है या फिर सिर्फ प्रेडिकेट पार्ट है तो एक सेंटेंस नहीं होगा. That will not be a complete sentence. तो एक सेंटेंस को कंप्लीट होने के लिए उसमें सब्जेक्ट एंड द प्रेडिकेट का होना बहुत ही ज़रूरी है. So subject and predicate both make a complete sentence. For example, if we talk like the apple, does it a subject? No, it's not a sentence. It is a subject only and not a complete sentence. We don't know about the apple. What is it? What does it look like? It is only a word, the apple. Now take another part of the sentence, is red. Is red is only words. These are not any sentence. It is only a predicate part, or you can say this is red is only a words. These doesn't make any complete sense. So these are not sentences. The apple and is red are not sentences. These are only words. It doesn't tell, yani this is red doesn't tell us who or what is red. ये हमें नहीं बताता इज रेड तो है, यानी रेड तो है, बट ये नहीं बताता रेड क्या है. तो दैट मीन्स इट इज नॉट अ कंप्लीट सेंटेंस, दीज आर ओनली वर्ड्स. सो व्हाट इज अ कंप्लीट सेंटेंस? कंप्लीट सेंटेंस इज द एप्पल इज रेड, इन विच द एप्पल इज सब्जेक्ट एंड इज रेड इज प्रेडिकेट. दिस इज अ कंप्लीट सेंटेंस. A complete sentence is which is the combination of subject and predicate. Now we will learn what is subject and what is predicate. First of all, we will consider subject. Subject is a naming part. Naming part in a sentence. Subject kya hai hamara? Naming part. That means who or whom. यानी कि एक सेंटेंस में जब जिस समय पता चलता है कि कौन उस काम को कर रहा है, या किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए, फ्रूट्स के लिए, या किसी भी नाउन और प्रोनाउन के लिए जो सेंटेंस लिखा जा रहा है, दैट इज आर सब्जेक्ट. एंड द प्रेडिकेट इज आर टेलिंग पार्ट. टेलिंग पार्ट मीन्स सब्जेक्ट के बारे में जो भी बातें बताई जा रही हैं, दैट इज आर प्रेडिकेट. Subject is who or whom and predicate is what the subject is doing. यानी जो हमारा main part है that is subject, and subject क्या कर रहा है वह हमारा predicate. Subject बताता है कि पूरे sentence में कौन काम को कर रहा है, और जो काम हो रहा है वो बताता है हमारा predicate. तो we come with definition of subject and predicate. The subject is the part of the sentence that tells us who or whom to the sentence is about is called subject. Subject वो है जो हमें बताता है sentence में कौन important है. Sentence का that means you can say the subject is करता, काम को करने वाला. सेंटेंस में जो कोई काम कर रहा है दैट इज सब्जेक्ट. एंड व्हाट इज प्रेडिकेट? प्रेडिकेट इज द पार्ट ऑफ द सेंटेंस दैट टेल अस समथिंग अबाउट द सब्जेक्ट इज कॉल्ड द प्रेडिकेट. जो काम सब्जेक्ट कर रहा है इन द सेंटेंस, जो भी काम सब्जेक्ट कर रहा है दैट इज अ प्रेडिकेट. इन दोनों की डेफिनेशन, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट की डेफिनेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी. आपको नोट डाउन करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से इनकी डेफिनेशंस ले सकते हैं.
Now comes with the sentences. Few examples for subject and predicate. First, I have taken birds fly. Now, first of all, we have to identify the subject in this sentence. Birds fly. Birds fly means pakshi, or you can say chidiya udti hain. तो इसमें हमारा काम को कौन कर रहा है? Birds, that is birds. तो birds हमारा क्या हुआ? Subject and fly. Fly यानी उड़ती हैं. कौन उड़ती हैं? Birds. Birds काम को कर रही है ना? तो remaining part is our predicate. आप इस तरह से भी समझ सकते हैं. Birds जो काम कर रहा है, that is our subject. और उसके बाद, सब्जेक्ट के बाद जितना भी आपका पार्ट बचा हुआ सेंटेंस का, दैट इज आर प्रेडिकेट पार्ट. नाउ लेट्स कम विद द सेकंड सेंटेंस. ही इज रीडिंग अ बुक मींस वह पुस्तक पढ़ रहा है. तो यहाँ पर काम कौन कर रहा है? वह. वह इज ए प्रोनाउन. ही इज आर सब्जेक्ट. एंड ऑल द रिमेनिंग पार्ट, जो भी काम हो रहा है, दैट इज आर प्रेडिकेट. प्रेडिकेट को मैं पी से डिनोट कर रही हूँ यहाँ पर. ओके, नाउ लेट्स कम विद द थर्ड सेंटेंसेस. चिल्ड्रन आर प्लेइंग क्रिकेट. बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं. तो काम कौन खेल रहा है क्रिकेट? चिल्ड्रन. तो चिल्ड्रन हमारा क्या हुआ यहाँ पर? सब्जेक्ट. एंड ऑल द रिमेनिंग पार्ट इज प्रेडिकेट. Now the next sentence, on the top of the tree lives a sparrow. यहाँ थोड़ा सा different है. यहाँ पर देखिए, on the top of the tree, tree के top पर lives रहती है a sparrow. Sparrow रहती है. तो आप इसकी हिंदी निकालिए, tree के top पर कौन रहता है? कौन is our subject, the sparrow is subject. यहाँ पर हमारा subject sentence में last में आया है, a sparrow. And the remaining part, that is this, is our predicate. Now comes to the next sentence. Honesty is the best policy. तो best policy कौन सी है? Honesty. तो honesty हमारी क्या हुई? Subject. And the remaining part is our predicate. So I hope you can understand what is subject and predicate. Let's come to the summary. सब्जेक्ट इज जो काम को करता है. सेंटेंस में जो भी पर्सन, बर्ड, नाउन, प्रोनाउन, जो भी काम को करेगा, दैट इज आर सब्जेक्ट. दीज है ना. एंड प्रेडिकेट इज द रिमेनिंग पार्ट, यानी कि सब्जेक्ट जो काम कर रहा है, दैट ऑल इज आर प्रेडिकेट. द रिमेनिंग पार्ट एक्सेप्ट द सब्जेक्ट इज कॉल्ड प्रेडिकेट. So I hope you will understand subject and predicate. Thank you.